कल्पना बस करनी होगी कि एक साधारण सी खांसी की दवा जो कि घर घर में मौजूद रहती है, घर घर की अलमारी में वो दवा मौजूद रहती है, वो दवा अचानक से अगर जहर बन जाए। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा, बैतूल जैसे इलाकों में ये दर्दनाक हकीकत देखने को मिली है। और साथ ही कोल्ड्रेफ काफ सिरप, जिसे राहत देने वाला तो समझा जाता था, वो कैसे मासूमों की जिंदगियों पर भारी पड़ने लगा, कैसे वो मासूमों की मौत की वजह बनने लगा है। और एक जिम्मेदार चैनल होने के नाते भारत 24 ने पहले दिन से इस खबर को आपके सामने रखा, ये सवाल पूछा कि आखिर जो जिम्मेदार लोग हैं उन पर शिकंजा कब कसा जाएगा, उन पर कार्रवाई कब होगी। बिना थके हमने इस मुहिम को चलाया और अब इस मुहिम का असर होता हुआ नजर आने लगा है, एक एक्शन के तौर पर जहां गिरफ्तारी हुई है। देखिए, दरअसल इसके लिए जिम्मेदार कौन? श्री सन फार्मास्यूटिकल, जिस दवा कंपनी के मालिक की अब गिरफ्तारी हो चुकी है। बार बार इस खबर को एक मुहिम के तौर पर हमारी तरफ से रखा गया। जी रंगनाथन को जहां चेन्नई से पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, यह गिरफ्तारी अपने आप में उस जवाबदेही को तय करती है जो इन लोगों की है, और ये जिम्मेदारी तय करनी जरूरी है। मध्य प्रदेश पुलिस ने रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया है, मध्य प्रदेश में यह कार्रवाई की गई है और इसके साथ ही अब उन लोगों पर भी शिकंजा कसना तय माना जा रहा है जो और लोग इस दवा को मौत का सौदागर बनाने पर तुले हुए थे। देखिए, मध्य प्रदेश पुलिस की तरफ से कार्रवाई की गई। भारत 24 पर हमने पहले ही दिन से इस दवा कंपनी को लेकर सवाल उठाए थे कि क्या इस दवा कंपनी की कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, क्यों इस दवा कंपनी पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। और हमने श्री सन फार्मास्यूटिकल कंपनी के मालिकों तक का नाम आपके सामने रखा था। 20 से ज्यादा मासूमों की मौत पर अब तो कार्रवाई हुई है, लेकिन ये कार्रवाई भी आधी अधूरी सी देखने को मिल रही है, क्योंकि श्री सन फार्मास्यूटिकल कंपनी के दरअसल 4 डायरेक्टर्स हैं और गिरफ्तारी इसमें महज एक की हुई है, बाकी 3 अभी तक आखिर गिरफ्त से बाहर क्यों हैं, बाकी की गिरफ्तारी कब होगी। जी रंगनाथन, ये चेहरा आप देख लीजिए, श्री सन कंपनी में जिसमें एक डायरेक्टर रंगनाथन है, उनकी गिरफ्तारी हुई, लेकिन इसमें 4 डायरेक्टर हैं। अभी भी 3 लोग हैं जिन पर किसी तरीके का एक्शन नहीं लिया गया और इसीलिए इस कार्रवाई को, इस एक्शन को हम आधे अधूरे कार्रवाई के तौर पर देखते हैं। 4 डायरेक्टर्स, जिसमें 4 डायरेक्टर्स में बाकी तीनों पर अभी तक कार्रवाई नहीं हुई है। सवाल यह है कि बाकी के डायरेक्टर्स की आखिर गिरफ्तारी कब होगी। अभी भी ये बाकी के 3 डायरेक्टर्स खुलेआम घूम रहे हैं, जिसमें रंगनाथन, गोविंद राजन, रंगनाथन रानी और साथ ही गोविंद बाला सुब्रमण्यम, जिसमें पहला नाम जो मैंने आपके सामने लिया, गिरफ्तारी हो गई है। रंगनाथन गोविंद राजन, रंगनाथन रानी और गोविंदन बाला सुब्रमण्यम, ये 3 वो लोग हैं जो अभी फरार है और जिन पर अभी तक एक्शन नहीं लिया गया है। जी रंगनाथन की मैं सबसे पहले बात करती हूँ, जो तस्वीर आपको साथ ही मैं पीछे दिखा रही हूँ। 20,000 का इनाम था, 3 दिन से फरार थे, ठिकाने बदल रहे थे। जहां मध्य प्रदेश में 7 सदस्यीय टीम ने, 7 मेंबर्स टीम ने चेन्नई के कोंडमबक्कम इलाके में रेड की और रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया है। जी रंगनाथन के बारे में जरा सा प्रोफाइल आपके सामने में रखना चाहती हूँ। जी रंगनाथन आखिर कौन है? जहां पर श्री सन फार्मास्यूटिकल में डायरेक्टर के पद पर तो हैं ही, लेकिन उसके मालिक भी हैं यही जी रंगनाथन। कोल्ड्रेफ कप सिरप ये श्री सन फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है और इसी कोल्ड्रेफ कप सिरप ने मासूमों की जान ले ली। मासूमों की मौत के बाद कई राज्यों में जहां पर कोल्ड्रेफ कप सिरप पर बैन कर दिया गया है, मध्य प्रदेश में श्री सन फार्मास्यूटिकल पर एफआईआर भी दर्ज कर ली गई है। जहां 80 के दशक में रंगनाथन ने प्रोनिट सिरप बनाया था, 80 के दशक में इसकी शुरुआत की थी और खास तौर से चेन्नई में व्यापक रूप से इस्तेमाल किए जाने वाला ये एक सिरप प्रोनिट था, जिसका इस्तेमाल हर घर में होता था। और फिर रंगनाथन का जो पहला प्रोडक्ट यानी कि प्रोनिट था, उसको भी बैन किया गया था और उसके बाद कोल्ड्रेफ कप सिरप और उससे जुड़ी मौत के मामले किस तरीके से मध्य प्रदेश में देखने को मिले वो आप सब ने देखा। लेकिन अभी तक सिर्फ एक गिरफ्तारी, बाकी 3 अब भी फरार हैं। छिंदवाड़ा के एसपी ने बताया कि पूछताछ में खुलासा होगा कि दवा में जहर कैसे मिला है। अभी प्रारंभिक स्टेज में है सब विवेचना, तो जैसे जैसे तथ्य सामने आते जाएंगे, अगर डॉक्टर्स हैं तो डॉक्टर, वेंडर है तो वेंडर, होलसेलर है या रिटेलर है तो उसका क्या रोल है इस पूरे घटनाक्रम में, उसके अनुसार से कार्रवाई इसके खिलाफ जो आरोपी है उसको लाया जाएगा यहाँ पे, उनसे बाकायदा उनसे रिमांड ली जाएगी और पूछताछ की जाएगी और जो तथ्य सामने आते जाएंगे
अगर जैसा आपका कहना है कि अगर हमने प्रोडक्ट किसी से खरीदा है, उनका कितना इन्वॉल्वमेंट है, इसमें कितनी उनकी भागीदारी है, कार्रवाई की जाएगी। लेकिन सवाल अब भी यही कि क्या यह गिरफ्तारी काफी है? एक्शन का पूरा सिलसिला, टाइमलाइन अब तक क्या रही है, वो आपको बता देते हैं। दरअसल देखिए, 4 अक्टूबर को मध्य प्रदेश सरकार ने जहां पर कोल्ड ड्रिफ्ट पर पूर्ण तरीके से प्रतिबंध लगा दिया, ये 4 अक्टूबर को मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से कार्रवाई की गई। तमिलनाडु ड्रग कंट्रोल ने फैक्ट्री का जो लाइसेंस था, उस लाइसेंस को भी सस्पेंड कर दिया और उसका जो प्रोडक्शन था उसको भी बंद कर दिया गया है। 10 दिन में जवाब ना देने पर, पहले जवाब मांगा गया, लेकिन जब 10 दिन तक कोई जवाब इस कंपनी की तरफ से नहीं मिला है, तब इसका लाइसेंस स्थायी तौर पर रद्द कर दिया गया। जो गिरफ्तारियां हैं उसमें डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया गया है। जी रंगनाथन का मैंने पहले ही जिक्र किया। डॉक्टर सोनी पर लापरवाही का केस दर्ज हुआ है और लापरवाही तो है ही, इतने मासूमों की जान जाना लापरवाही के ही दायरे में आता है। कंपनी पर ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की गई है, यानी जो नॉर्म्स होते हैं उनका पालन नहीं किया गया है। मध्य प्रदेश में ड्रग कंट्रोलर समेत 4 अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया है। सस्पेंशन की तो कार्रवाई हुई है। एसआईटी तमिलनाडु में सीसीटीवी फिलहाल उनकी तरफ से खंगाले जा रहे हैं। जो सप्लाई चेन है, यानी दवा कहां बनती है, फिर उसके बाद कहां तक पहुंचती है, कैसे वो दुकानों तक पहुंचती है, दुकानों से ग्राहकों तक पहुंचती है, यानी कि अभिभावकों तक, ये पूरी की पूरी सप्लाई चेन की जांच इस वक्त की जा रही है। केंद्र सरकार की तरफ से अब इसे लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। कई राज्यों में इस कोल्ड ड्रिफ्ट कप सिरप को लेकर भी कार्रवाई हो रही है। ये तो हो गई कार्रवाई की बात कि क्या कुछ किया गया, लेकिन एक्शन अब भी दिख रहा है। कंपनी के डायरेक्टर को जहां गिरफ्तार कर लिया गया है, सवाल लेकिन साथ ही ये भी उठ रहा है कि बाकी की 3 गिरफ्तारियां कब तक होंगी। मध्य प्रदेश सरकार ने श्रीसन फार्मास्यूटिकल पर एक्शन तो लिया है, लेकिन केसन फार्मा के मालिक की गिरफ्तारी कब होगी, ये सवाल अब भी बना हुआ है। कौन है ये? वीरेंद्र कुमार गुप्ता केसन फार्मा के मालिक हैं और जयपुर में केसन फार्मा का हेडक्वार्टर है, और केसन फार्मा के कफ सिरप से जहां पर बच्चों की जान जाने का भी आरोप लगा है। केसन फार्मा के कफ सिरप में डेक्स्ट्रोमेथाफोर्पिन की मिलावट का आरोप लगा था और केसन फार्मा के मालिक वीरेंद्र कुमार गुप्ता ने इसे लेकर क्लैरिफिकेशन दिया। ये कहा कि बच्चों की जान कफ सिरप से नहीं गई है। राजस्थान सरकार ने केसन फार्मा की 19 दवाइयों पर प्रतिबंध लगा दिया है और राज्य के ड्रग कंट्रोलर को भी निलंबित कर दिया गया है। छिंदवाड़ा में कफ सिरप ने जहां पर मासूमों की मौत का सिलसिला किस तरीके से थमा नहीं, छिंदवाड़ा में नागपुर के अस्पताल में कई सारे ऐसे मासूम रहे जिनकी मौत हुई है और मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव नागपुर पहुंचे। अस्पताल में जो भर्ती बच्चे थे उनके स्वास्थ्य का हालचाल उनकी तरफ से जाना गया। ये जो तस्वीरें इस वक्त मैं आपको दिखा रही हूं स्क्रीन पर, ये मुख्यमंत्री मोहन यादव के पहुंचने की ही तस्वीरें हैं। नागपुर में वो एम्स अस्पताल पहुंचे हैं और जो बच्चे वहां पर भर्ती हैं उनके स्वास्थ्य की जानकारी मोहन यादव की तरफ से ली गई है। दवाई की कंपनियां जहां होती है, एंड टू एंड दवाई के संबंध में जो रिस्पांसिबिलिटी होती है वो तो दवाई कंपनियों की ही है, लेकिन फिर भी हमने हमारे यहाँ के भी रैंडम सैंपल होना चाहिए। रैंडम सैंपल में भी गलतियां हुई तो हमने ड्रग कंट्रोलर को भी हटाया, असिस्टेंट ड्रग कंट्रोलर को भी सस्पेंड किया है। मूल रूप से ट्रीटमेंट के दरमियान दी गई दवाई की ही गलती है जो मैन्युफैक्चरिंग मिस्टेक है, और जैसे मैन्युफैक्चरिंग रिपोर्ट वहां से आई तमिलनाडु से, आते ही हमने उसको बैन भी किया, वहां से भी बैन हुआ है और उसको आज पकड़ के दबोचा भी। तो जी रंगनाथन की गिरफ्तारी और श्रीसन फार्मा पर ताला जरूरी था, लेकिन असल सवाल अब भी बाकी है कि हमारा सिस्टम सुधरेगा कब? कब तक मासूमों की जान यूं ही लापरवाही की भेंट चढ़ती रहेगी? और इसका जवाब हर एक उस जिम्मेदार को देना होगा जो इन मासूमों की मौत के लिए भी जिम्मेदार है।